हाथ वाली रस्सी उलझी हुई है। अगर मैं इस रस्सी खोले बिना सुलझा के दिखाऊं तो? क्या सच में? लड़की, तू ये हाथों से उलझी हुई रस्सी से अपने हाथ को निकाल पाएगी, लेकिन कैसे निकालेगी? मुझे नहीं लगता कि तुम निकाल पाएगी। ठीक है अंकल, चैलेंज एक्सेप्ट करती हूँ, मगर मेरे साथ आपको 100 रुपए की शर्त लगानी होगी। बोलो, मंजूर है? अच्छा, तुम मेरे साथ शर्त लगाना चाहती हो? ठीक है, मुझे तुम्हारी शर्त मंजूर है, लेकिन तू ये रस्सी से हाथ कैसे निकाल पाएगी? लो पैसे, अब रस्सी से अपना हाथ निकाल के दिखाओ। अंकल, ये ध्यान से देखो, इस रस्सी को अपने हाथ की रस्सी में से निकाल लेना है। लो, निकल गई ना रस्सी, ये पैसे मेरे हुए। लड़की ने कैसे किया? लगता है मुझे उल्लू बनाकर चली गई।